Good evening, everyone. How are you, my dear students? Myself, K.M. Sir, Biology Faculty, M for M. Sir, NEET. So today I am going to discuss about the nervous systems. MCQ with explanations. Clear? So today classes, we are going to discuss the important questions which highly essential. Okay? The questions already came in your previous year's entrance examination like NEET, AIIMS, CI, PIMR, or all the competitive entrance examination like OSSE, OSSE, and nursing official. Okay? So today we are going to discuss the important questions. So welcome to the my YouTube channel, Navoday Classes, M for AIIMS. So kindly like, share, and subscribe the channel to update more and more videos. Okay, guys? Okay, very good. Fine. So let's start the journey. So nervous systems की classes में आज हम लोग important क्वेश्चंस डिस्कशन करेंगे. तो सबसे पहले हम लोग डिस्कशन करेंगे वो है ओके कैन यू टेल मी द इंपॉर्टेंट कंसेप्ट लाइक द क्वेश्चन इज द फ्लेक्स cerebellum developing from the duramater is present between this. You know that? Brain padhe ho, forebrain, hindbrain or midbrain. So can you tell me what the flex cerebellum developing from the duramater is present between? Option one is brain and spinal cord. Option two, cerebellar hemisphere. Option three, cerebral hemisphere or subdural and epidural space. So the correct answer is what? The correct answer is option C. What is option C? Cerebral hemisphere. So this is the correct answer, cerebral hemisphere. It's clear? So dosto, hum log bahut sare questions se डिस्कशन करेंगे जो एंट्रेंस में आएंगे. तो जल्दी जल्दी राइट साइड पे बेल आइकन कर दबाइए, कमेंट डालिए, शेयर कीजिए और लाइक करते रहिए और वीडियो देख के आप अपना एम्बिशन पे पहुंचते रहिए. वेरी गुड. सो नेक्स्ट द सेकंड क्वेश्चन. व्हाट इज सेकंड क्वेश्चन? Which of the following is the correct order of meninges from the inner cell? What is? Which of the following is the correct order of meninges from the inner sac? भीतर की तरफ से. You know that duramater होता है, pimeter होता है, arachnoid meter होता है. तो भीतर की तरफ से अगर हम लोग देखेंगे तो सबसे पहले क्या आएगा? Duramater आएगा. क्या आएगा दोस्तों? ड्यूरामीटर आएगा, फिर क्या आएगा? बीच में आर्कनोड मीटर आएगा और फाइनली पायमीटर आएगा. क्लियर? ड्यूरोमीटर, आर्कनोड मीटर एंड पायमीटर. सो द करेक्ट आंसर इज आंसर डी. व्हाट इज आंसर डी? क्लियर? ओके, वेरी गुड. तो नेक्स्ट क्वेश्चंस डिस्कस. Next questions. The space which separate arachnoid meter and dura meter is called test. Important questions, very very IMP. Which space is separate arachnoid meter and dura meter? Arachnoid meter or dura meter के बीच में जो separate होते हैं, जो space present होते हैं, उसको हम लोग क्या कहेंगे guys? क्या कहेंगे? Epidural, mediastinum, subdural, subarachnoid. करेक्ट आंसर इज सबड्यूरल कहेंगे.
क्या कहेंगे? सब ड्यूरल कहेंगे. ओके, वेरी गुड, क्लियर. ऑप्शन सी, द करेक्ट आंसर इज ऑप्शन सी. क्लियर. नेक्स्ट क्वेश्चन, कैन यू टेल मी, कैन यू टेल मी, न्यूरॉन्स आर एडेड बाय द फॉलोइंग ग्लियल सेल्स एक्सेप्ट फॉर टेस्ट. क्वेश्चन नंबर फोर, अच्छे से सुनिए. न्यूरॉन्स आर एडेड बाय फॉलोइंग ग्लियल सेल्स एक्सेप्ट फॉर टेस्ट. एपिडर्मल, लिम्फोसाइट्स, ऑलिगोडेंड्रोसाइट्स, एस्ट्रोसाइट्स. तो क्या है? एपिडर्मल भी है, ऑलिगोडेंड्रोसाइट है, एस्ट्रोसाइट्स है. तो आंसर क्या हो जाएगा? लिम्फोसाइट्स. क्या? लिम्फोसाइट्स है. लिम्फोसाइट्स ए डब्ल्यूबीसी का टाइप्स है, जो कि व्हाइट ब्लड सेल्स ब्रॉडली टू टाइप्स का होता है, ग्रैनुलोसाइट्स, ई ग्रैनुलोसाइट्स. तो ग्रैनुलोसाइट्स में न्यूट्रोफिल्स, बैसोफिल्स और इश्नोफिल्स होते हैं. ए ग्रैनुलोसाइट्स में लिम्फोसाइट्स और मोनोसाइट्स होते हैं. लिम्फोसाइट बी सेल और टी सेल्स को बनाता है, जो कि एंटीबॉडी प्रोडक्शन करने में हेल्प करता है. क्लियर. ओके, वेरी गुड. सो नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे. नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन नंबर फाइव, Who is of the following structure at a synapse has the neurotransmitter? Which of the following structure at a synapse has the neurotransmitter? तो उसको क्या कहते हैं जो न्यूरॉन में जो सिनाप्स होता है वो न्यूरोट्रांसमीटर को जो रिलीज करता है, जिसमें एसिटिल कोलाइन एपिनेफ्रिन जैसे हार्मोन को रिलीज करता है, वो कहाँ पे होता है? स्वान सेल, सिनाप्टिक क्लेव, सिनाप्टिक नॉप और सिनाप्टिक वेसिकल्स. क्या होता है गाइस, बता सकते हो? द करेक्ट आंसर इज ऑप्शन डी, सिनाप्टिक वेसिकल्स, व्हिच आर बी रिलीज्ड फ्रॉम द न्यूरोट्रांसमीटर. इट्स प्रेजेंट इन सिनाप्स. इट्स क्लियर. ऑल यू अंडरस्टूड? ओके, वेरी गुड. नेक्स्ट इज द अनदर क्वेश्चंस. Questions number 6, which are also highly important. Already questions came in your previous years. Enter examination. It's clear. The questions number 6, the action potential. Well, the propagation of nerve impulse is due to the movement of death. कौन सी आयंस की movement सी? Action potential. वो propagate करता है nerve impulses को. बता सकते हैं कौन सी आयन की movement होती है? Potassium ion from intracellular to extracellular fluid, potassium ion from extracellular to intracellular fluid, sodium ion from intracellular to extracellular fluid, sodium ion from extracellular to intracellular. तो बता सकते हैं आंसर? The correct answer is option D, sodium ions from extracellular. Sodium resting membrane potential कितना होता है? कितना होता है? माइनस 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 70 मिलीवोल्ट होता है. ठीक है, 70 मिलीवोल्ट. मतलब मान लीजिए सेल मेम्ब्रेन है, तो सेल मेम्ब्रेन की रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल माइनस 70 मिलीवोल्ट है, क्योंकि सेल की बाहर में सोडियम ज्यादा होता है. तो सोडियम अगर ज्यादा होगा एनी प्लस, बाहर पे एक्स्ट्रा सेलुलर में पॉजिटिव आयंस होगा. क्या होगा? पॉजिटिव चार्ज होगा. और सेल के भीतर में क्या होगा? नेगेटिव होगा. इसीलिए तो कहते हैं अंदर क्या होता है? पोटेशियम होते हैं. क्या होता है गाइस? पोटेशियम होते हैं. ठीक है, तो सोडियम आयंस फ्रॉम एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड टू इंट्रा सेलुलर फ्लूइड. ठीक है ना बेटा? तो इसमें नॉर्थ पिंपल से पोलराइज स्टेट से डीप पोलराइजेशन होता है, ऑक्सीजन पोटेंशियल जनरेट होता है, तब सोडियम की चैनल खुल जाते हैं और सोडियम इन्फ्लक्स होने लगता है सेल के भीतर, फिर नेगेटिव चार्ज माइनस 70 मिलीवोल्ट टू प्लस 30 प्लस 50 प्लस 70 ऐसे चलता है. ठीक है ना? इज इट क्लियर? वेरी गुड. द करेक्ट आंसर इज ऑप्शन डी. व्हाट इज ऑप्शन डी? वेरी गुड. ओके गाइस, कमेंट सेक्शन में कमेंट करो बेटा. बट एनी डाउट? नो डाउट, वेरी गुड. ए वी नंबर, बिल्कुल डाउट नहीं हमारे बच्चे का. नेक्स्ट क्वेश्चंस, क्वेश्चंस नंबर 7, बता सकते हैं आप लोग? क्वेश्चंस नंबर 7 में, इन द लेफ्ट हेमिस्फीयर
focus area is related to test left hemisphere में, तो उसको speech के लिए help करता है, smell के लिए sensation करता है, impulses receive करता है from eyes, reasoning and learning करता है. No, the correct answer is, क्या कहेंगे correct answer? Speech option A is the correct answer. जल्दी बताओ, subscribe and like the channel. Okay, very good. Next questions हम लोग के लिए आए गए. Questions number 8. Can you tell me questions number 8? What is the questions? As a stimulant of the central nervous system, cocaine interferes with the reuptake of tacit synapse. Cocaine क्या है? एक drug से. कौन सी plants की leaves से इसको extract करते हैं? वो है erythroxylum coca. What is erythroxylum coca? Clear? जो erythroxylum coca plant से cocaine को लाते हैं, ये highly effective होता है, highly hallucinogenic होता है. इसको अगर आप एक बार ले लीजिएगा, आपको loneliness, depression सब दूर ही दूर हो जाएगा. ठीक है ना? तो cocaine, morphine, heroin ये मत लेना. एक बार ले लिए, बार बार लेते रहना. Very good. So what is the correct answer? The correct answer is, my dear students, option number B, dopamine. ये कब secret होता है? जब हम खुशी होते हैं. मान लीजिए कल एक लड़की को आपने प्रपोज कर दिया, लड़की ने हाँ बोल दी, आपके अंदर डोपामाइन सीक्रेट होने लगेगा, आपको हैप्पी फीलिंग लगेगा, आपको खुशी लगेगा, मस्त लगेगा. मान लीजिए कल एग्जाम में आप पास करने वाले नहीं थे, आपका परसेंटेज आ गया 99.99%, आप कितना खुशी हो गए. तो सोच लो, आपके अंदर से डोपामाइन रिलीज हो रहा है. कल मान लीजिए पापा ने आपके लिए कार खरीद दिया, खुशी से आपने नाच उठा. क्या जिंदगी है, जिंदगी जियो तो ऐसे जियो मेरे दोस्तों. ठीक है, द करेक्ट आंसर इज ऑप्शन बी. नेक्स्ट द क्वेश्चंस नंबर 9. द क्वेश्चंस इज द सिनाप्टिक वेसिकल्स ए न्यूरोट्रांसमीटर जंक्शन डिस्चार्ज टेस्ट. सिनाप्टिक वेसिकल्स जो न्यूरोट्रांसमस्कुलर जंक्शन जो होते हैं, वो क्या डिस्चार्ज करता है? एड्रेनालिन को, एपिनेफ्रिन को, एसिटिलकोलिन को. 70, नॉन ऑफ द अबव. क्या है इसमें? तो बता सकते हैं आप लोग आंसर क्या होगा? द करेक्ट आंसर इज ऑप्शन सी, एसिटिलकोलिन को रिलीज करता है दोस्तों. क्या? एसिटिलकोलिन को रिलीज करता है. वेरी गुड. द लास्ट क्वेश्चन टुडे सेशन इज very very important questions. This is the ability of neuron to initiate what? This is the ability of neuron to initiate nerve impulses. Kya hoga answer bata sakte hain? Kya hoga answer? Myelination, conductivity, irritability, neurotransmission. Answer is irritability. So the correct answer is, क्या कह सकते हैं हम लोग? Irritability कह सकते हैं. ठीक है guys? The correct answer is option C. So thank you so much for today's session. Kindly like the Nabude classes M for Aims. This is the YouTube channel, or Telegram channel is Mission M for Aims. ओके इसको आप सब्सक्राइब कीजिए. सारा पीडीएफ नोट्स वगैरह यहाँ पे मिलते रहेंगे. थैंक यू, नमस्कार, जय जगन्नाथ. अब आ सुन जी, सुन कितनी रेट कितनी टा आ कहाँ नाचू चाहिए ना.